हाउ टू यूज दिस LG 70 SP फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। सबसे पहले ड्रेनेज पाइप को नीचे डालिए। इस वाले पाइप को यहाँ से निकालते हुए इधर लेके आइए और जिधर आपका टैप है इसको खींचते हुए इसको खींचते हुए ऐसे यहाँ पर लगा दीजिए, जस्ट लाइक दैट। ये यहाँ पर लग चुका है। नीडेड फॉर वॉशिंग दिस क्वांटिटी ऑफ क्लोथ्स एंड अब ये सेंस करके हमें बता देगा टाइम भी कितना लगने वाला है। So just let's wait for a second. There 8 modes. 2 are normal. This is pre-wash. Wash करने से पहले. Gentle for some delicate clothes. Quick wash for some if you have less time. Strong for jeans. And this is aqua reserve जिसमें आप पानी कम यूज़ करना चाहते हैं. फेवरेट मतलब जो भी आपने फेवरेट में इसमें सेव करके रखा हो. टब क्लीन फॉर क्लीन.